हेलो दोस्तों, तो मैं फिर आ गया एक नई ट्रिक्स के साथ। तो आज हम आप लोगों को दिखाएंगे कि आप अपने फ़ोन में सॉन्ग वाला कैसे रिंगटोन सेट कर सकते हैं। सॉन्ग वाला रिंगटोन कैसे सेट कर सकते हैं। सबसे पहले सेटिंग में जाइए। सेटिंग में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल करते रहिए और साउंड एंड वाइब्रेशन वाला ऑप्शन क्लिक कर लीजिए। ठीक, उसके बाद सीधा नीचे चले जाइए। जाने के बाद यहाँ फ़ोन रिंगटोन लिखा हुआ है, इसमें क्लिक कर लीजिए। क्लिक करने के बाद देखिए मेरा ये वाला है, तो इसको हम चेंज करना चाहते हैं तो कस्टम रिंगटोन इसमें क्लिक कर लीजिए। जैसे क्लिक करेंगे, आप जिस भी सॉन्ग को अपने रिंगटोन में रखना चाहते हैं वो वाला रिंगटोन आप सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि हम ये वाला करना चाहते हैं तो हम कर लेते हैं। तो बस ये हो गया। अब कोई भी फ़ोन करेगा तो ये वाला रिंगटोन बजेगा। तो आज के लिए इतना ही। कैसा लगा आपका वीडियो? तो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। थैंक यू।